दुनिया चाहती है हम नबी से प्यार ना करें, नबी की मोहब्बत का इजहार ना करें। तो बताओ फिर इस दिल के धड़कने का मतलब क्या, सांसों के आने जाने का मतलब क्या, रगों में खून के दौड़ने का मतलब क्या, ये जिंदगी क्या, जिंदगी का मकसद क्या? हमें तो जो कुछ मिला है नबी के सत्ते में मिला है। ये जान, ये जुबान, ये जहान जो मिला है वो नबी के सत्ते में मिला है। ज़हे इज्जतो एतलाए मोहम्मद, कहे गर्श हक ज़ेरे पाए मोहम्मद, मका अर्श उनका, फलक फर्श उनका, मलक खादिमाने सराए मोहम्मद। खुदा की रजा चाहते हैं दो आलम, खुदा चाहता है रजाए मोहम्मद। और इसलिए अब हम कहते हैं आई लव मोहम्मद, आई लव मोहम्मद।